चश्मा अपना भूल गए हैं, चश्मा भूल गए। अपना चश्मा बेड पर था, बहुत ढूंढ रहे थे इधर उधर। जा रहे हैं सब्जी लेने। सब्जी लाना, सब्जी लाना, सस्ती हो तो लाना, महंगी हो तो मत लाना। ये आज मैं बनाऊंगी करेला की सब्जी। तो इन्होंने 10 रुपये के 250 ग्राम दिए हैं और ये मुझे 4 रुपये के 2 नींबू दिए हैं। नींबू देसी हैं, इनमें रस बहुत होता है। और करेला बनाऊंगी मैं इनके लिए, क्योंकि इनके डायबिटीज़ है, तो इनको ज़रूरी होता है डायबिटीज़ लोगों के लिए। करेला डायबिटीज़ के लिए दवा का काम करता है। तो ये मैं अभी धुल करके इनको गोल गोल काटूंगी। और ठीक है, स्वस्थ हैं, हरे हैं, थोड़ा पतले हैं। उनके विश्वास पर देखो, इन्होंने ऐसा चढ़ा दिया है इसमें कीड़े ना हो।